हेलो दोस्तों, नमस्ते। आज मैं हेल्दी काढ़ा बनाने जा रही हूँ। उसकी रेसिपी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में लिख दूँगी, आप वहाँ से परचेस कर लेना। अभी मैं एक छोटा सा टोप ली हूँ, उसमें 1.5 गिलास पानी ली हूँ। वो अच्छे से बॉयल होने तक उसको वेट करते हैं, थोड़ा गर्म हो जाएगा। फिर उसमें हम अदरक डालेंगे। अदरक डाल के फिर उसमें हम अजवाइन डालेंगे। अजवाइन, फिर काली मिर्च, अभी मैं अजवाइन डाली हूँ और बॉयल आने लगा है अच्छे से। हल्दी डालते हैं, थोड़ा सा हल्दी, 1.5, और दालचीनी, छोटा सा दालचीनी का टुकड़ा, और फिर अच्छे से उसको बॉयल आने देंगे। फिर उसके बाद छोटी इलायची, कूट के छोटी इलायची डालते हैं। फिर वो अच्छे से और बॉयल होना, फिर जायफ़ल थोड़ा सा क्रश, ज़्यादा नहीं ले, जायफ़ल बहुत गर्म होता है इसलिए हमें थोड़ा सा ही, मतलब एकदम 1 चुटकी जायफ़ल हल्का सा क्रश करके डालना है। उसके बाद फिर हम और अच्छे से बॉयल आए और फिर उसमें थोड़ा सा तुलसी का पत्ता और गुड़ डाल के अब इस काढ़े को कम से कम 5-10 मिनट अच्छे से बॉयल होने दीजिए। अच्छे से बॉयल हो जाएगा ना तो वो फ्लेवर अच्छे से पानी में आ जाएगा। अभी हम काली मिर्च भी थोड़ा सा डाल रहे हैं। काढ़ा बहुत हेल्दी है, आप रोज़ सुबह गर्म पानी पियो। गर्म पानी पीने के बाद चाय के जगह आप सुबह सुबह रोज़ सर्दी खांसी में ये काढ़ा पियो। काढ़ा बहुत हेल्थी है, सेहत के लिए बहुत अच्छा है। आप वो हमेशा पिए तो अच्छा, ज़्यादा अच्छा रहेगा। ज़्यादातर तो सर्दी जुकाम ज़्यादा होता है ना, तो उसमें पीते हैं तो ज़्यादा फ़ायदा करता है। गले को, पेट को, हर चीज़ को आराम मिलता है। और ये बहुत अच्छे से कम से कम 10-15 मिनट आप अच्छे से बॉयल कर होने दीजिए। जब अच्छे से पक जाएगा, फिर उसको आप अच्छे से पकने के बाद फिर एक गिलास लीजिए, चाहे कप, उसमें आप काला नमक डालिए थोड़ा सा। काला नमक भी डाइजेशन सिस्टम के लिए अच्छा रहता है, इसलिए हम काला नमक थोड़ा डालें। काला नमक में फिर गिलास में पहले काला नमक डालें, उसके बाद आप छन्नी से आप छान लीजिए। छानने के बाद फिर उसमें आप जितना आप चाहिए आप उतना छान लीजिए। उसके बाद हम उसमें नींबू थोड़ा सा रस निकालेंगे। नींबू का रस निकालने के बाद फिर आप हमारा काढ़ा रेडी। दोस्तों, गर्मा गर्म आप काढ़ा पिए और कमेंट बॉक्स में हमें बताइए ये रेसिपी कैसी लगी। काढ़ा बहुत टेस्टी है, हेल्थी है और स्वाद भी है काढ़े में। ये घर का है नुस्खा सर्दी जुकाम के लिए। थैंक यू दोस्तों।